अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल होम बाइट किचन। आज हम बनाएंगे चिकन जलफ्रेज़ी। तो ये बहुत मज़ेदार रेसिपी बनी है। तो इसके लिए मुझे चाहिए है जो चीज़ें, उसमें सबसे पहले हमें चाहिए है कैप्सिकम और टमाटो और ऑनियन। इन तीनों चीज़ों को मैंने बारीक कट कर लिया है और गरम ऑयल के अंदर इन्हें डालना है। और इसे डालने के बाद 1 मिनट तक के लिए इसे फ्राई करना है। इसे हम फ्राई करेंगे और हल्का सा सोते करना है ताकि थोड़े से ये नरम हो जाए। और उसके बाद फिर हम इसे निकाल कर साइड में रखेंगे। ये बड़ी मज़ेदार रेसिपी बनी है। अगर आप एक बार घर में बना लेंगे, आपको रेस्टोरेंट से नहीं लानी पड़ेगी। तो जब ये थोड़ा सा इतना हो जाए कि बस ये ज़्यादा गल ना जाए, क्योंकि ये ज़्यादा गल गई तो बाद में भी इसे हमने चिकन के अंदर डालना है। तो पहले आप इसे बस 1 मिनट के लिए फ्राई करने के बाद निकाल दें। यहाँ पर फ्लेम तेज़ हो गई थी तो उस वजह से थोड़ा ये जलने लग गया, तो मैंने फ़ौरन निकाल लिया। और साथ में जो जला हुआ ऑनियन था इसे मैंने साइड पे कर दिया, ये मैंने इसके अंदर नहीं डाला। तो उसके बाद इसी गरम ऑयल में मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट लिया है, उसे मैंने इसके अंदर डाला। और इसे डालने के बाद मैंने इसके अंदर चिकन ऐड किया, क्योंकि हमेशा चिकन को फ्राई करना चाहिए। फ्राई चिकन की स्मेल नहीं होती है और चिकन हमेशा फ्राई करके डाला करें, चाहे कोई भी रेसिपी हो, चिकन को फ्राई ज़रूर किया करें। एक तो इसकी स्मेल नहीं आती, इसका पानी खुश्क हो जाएगा और इसका टेस्ट भी अच्छा बनता है। और इसके बाद मैंने इसके अंदर एक छोटी प्याज ली है, उसको भी मैंने चॉप किया है। चॉप करने के बाद मैंने वो इसमें ऐड कर ली और इसे तब तक मैंने फ्राई किया जब तक इसका लाइट गोल्डन सा कलर ना आ जाए। और जब इसका लाइट गोल्डन कलर आ जाए तो फिर हम इसके अंदर बाकी के तमाम मसाले भी ऐड करेंगे। अच्छा, यहाँ ऑनियन जो है ना वो चॉप करके ही डालें, क्योंकि जब चॉप ऑनियन आप डालेंगे तो इसकी ना ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी। क्योंकि हमने जलफ्रेज़ी बनाना है तो इसमें हमें ग्रेवी चाहिए, और ये ऑनियन चॉप करने के साथ ना बहुत अच्छी ग्रेवी बन जाएगी। और जब तक ये चिकन फ्राई होगा तब तक ऑनियन भी इसके अंदर अच्छी तरह से गल चुका है। बिल्कुल इसके साथ बिल्कुल ऐसे हो गया जैसे उसकी पहली ग्रेवी बन गई हो। ये मज़ेदार होता है ऐसे। और इसके अंदर अब मैं डालूँगी ग्रीन चिली, क्योंकि ग्रीन चिली जब इसके साथ ऑयल में फ्राई होगी तो इसका भी अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसे आप 1 मिनट के लिए बस इसके साथ पकाकर चिकन के साथ, इसके अंदर मैंने योगर्ट डाल दिया है 1 कप। और योगर्ट के बाद मैंने इसके अंदर सॉल्ट डाला है। सॉल्ट के बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है रेड चिली पाउडर और टर्मेरिक पाउडर। रेड चिली आप अपने अगर आपको पसंद है तो आप डालें। मुझे थोड़ा स्पाइसी चाहिए था इसलिए मैंने रेड चिली डाली। कुछ लोग इसमें रेड चिली नहीं ऐड करते, आप इसके अंदर सिर्फ ब्लैक पेपर ऐड कर दें, कोई मसला नहीं होगा। और उसके बाद मैंने इसके अंदर गरम मसाला लिया है। गरम मसाले का मैंने पाउडर बना लिया है। गरम मसाले का पाउडर बनाकर वो भी इसके अंदर ऐड किया है। और कोरिएंडर सीड और क्यूमिन सीड दोनों को आप ड्राई रोस्ट किया करें। ड्राई रोस्ट करके फिर उसका पाउडर बनाएं और वो भी इसके अंदर डालें। तो हमेशा मैं क्यूमिन सीड और कोरिएंडर को ड्राई रोस्ट कर उसका पाउडर बना के रखती हूँ। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अच्छा, अब हम इसमें सारे मसाले ऐड कर दिए हैं। अब मैंने इसे 5 मिनट के लिए ढाँप के रख दिया है। 5 मिनट के बाद अब मैं इसके अंदर जो मैंने सबसे पहले फ्राई किए थी कैप्सिकम और टमाटो ऑनियन, वो मैंने डाल दिया है। अब मैं दोबारा इसे ढाँप के रखूँगी 5 मिनट के लिए। जब भी इसके अंदर से सारा पानी खुश्क हो जाए तो तब मैं इसके अंदर करीम ऐड करूँगी। और उसके बाद फिर मैं करीम ऐड करने के बाद मैंने इसमें बॉयल्ड एग लिए हैं 2, उसको कट कर तो वो मैंने इसके अंदर ऐड किए हैं। और साथ में मैंने हरा धनिया लिया है और वो इसके अंदर ऐड किया है। तो अब हम इसे बस सिर्फ 1 मिनट के लिए क्रीम डालने के बाद हम इसे सिर्फ मिक्स करेंगे। और उसके बाद इसके अंदर मैंने बॉयल्ड एग डाल दिए हैं और सिर्फ मिक्स करने के बाद हम इसे डिश आउट कर देंगे। ये बहुत मज़ेदार बना है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।